हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने नेम की रिंगटोन कैसे बनाएं। यानी कि आपको सिर्फ एक मैसेज करना है, जिस लाइन की आप रिंगटोन बनाना चाहते हो उसको आपको सेंड कर देना है और आपकी रिंगटोन तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, और कुछ सवाल पूछना हो तो कमेंट करें। तो चलो वीडियो पर चलते हैं। सबसे पहले आपको फेसबुक मैसेंजर ओपन कर लेना चाहिए। फेसबुक मैसेंजर ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस होता है। अब यहाँ पर ऊपर ऑप्शन आता है सर्च, हमें यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ लिखना है FDMR। फिर यहाँ पर हम सर्च करेंगे दोस्तों। FDMR के बहुत सारे फोल्डर आ गए हैं। जो चौथे नंबर पर है FDMR नेम रिंगटोन्स, हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें मैसेज पर क्लिक कर देना है। मैसेज पर क्लिक करने के बाद वो लाइन लिख देनी है जिसके हम रिंगटोन बनाना चाहते हैं। जैसे मैं इस नेम की रिंगटोन बनाना चाहता हूँ, यानी कि अपने चैनल के नेम की, क्रंची टेक्निक प्लीज। सॉरी दोस्तों, मैं कुछ और रिंगटोन बनाना चाहता हूँ। सब्सक्राइब प्लीज। और दोस्तों, अब हमने ये सेंटेंस लिख दिया है। अब इसको सेंड कर देते हैं। उसके बाद ये सेंड हो जाएगा। इसके नीचे हमें एक और मैसेज लिखना है। इसमें हमें लिखना है प्लीज सेंड दिस नेम रिंगटोन। देखो दोस्तों, जैसे ही हम इसे लिखेंगे और इसे भी हम सेंड कर देंगे और यहाँ पर कुछ इस तरह लाइक भेज देंगे। उसके बाद दोस्तों 24 घंटे बाद हमारे पास रिंगटोन को डाउनलोड करने का लिंक आ जाएगा। हेलो दोस्तों, अब हम चेक करेंगे कि क्या हमें FDMR ने रिंगटोन का लिंक भेज दिया है। तो चलो दोस्तों उसको चेक करते हैं, क्योंकि अब 24 घंटे फिक्स हो चुके हैं। दोस्तों, अब 24 घंटे फिक्स हो चुके हैं। चलो ओपन करते हैं हम मैसेंजर, और यहाँ पर देखो दोस्तों, हमें इसने लिंक भेज दिया है FDMR ने। अब यहाँ पर जो लिंक आया हुआ है, हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही दोस्तों हम क्लिक करेंगे, उसके बाद ये पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद हमें करना क्या है दोस्तों, इसको प्ले करके देखते हैं। सब्सक्राइब प्लीज क्रंची टेक्निक। देखो दोस्तों, सब्सक्राइब प्लीज क्रंची टेक्निक। देखो दोस्तों, अब ये रिंगटोन बन गई है। अब दोस्तों हमें करना क्या है, इसका आगे जो 3 डॉट्स दिख रहे हैं दोस्तों, इस रिंगटोन को प्ले करने का जो ये तीर का निशान आ रहा है, इसके आगे 3 डॉट्स दिख रहे हैं, हमें इन पर क्लिक करना है। इन पर क्लिक करने के बाद हमें डाउनलोड पर क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके पास चाहे विडमेट हो, चाहे डाउनलोड विद यानी वीडियो डेर हो। अब मैं आपको इसे विडमेट से करके दिखाता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर लोग विडमेट रखते हैं। अब हमें डाउनलोड वीडियो पर क्लिक करना है। डाउनलोड वीडियो पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखो दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन आ गया डू यू वांट टू डाउनलोड द वीडियो। हमें डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों देखो, ये रिंगटोन डाउनलोड हो गई। डाउनलोड लिखा गया, हम
में अब इस पर क्लिक करना है। देखो दोस्तों, और दोस्तों अब हमें कुछ इस तरह नीचे करना है और म्यूजिक में रिंगटोन आ गई है। देखो दोस्तों, सब्सक्राइब प्लीज क्रंची टेक्निक, ये रिंगटोन आ गई है। अब दोस्तों मैं आपको दोबारा प्ले करके दिखा दूं। Subscribe, please Crunchy Technique. तो दोस्तों ऐसे हम अपनी रिक्वेस्ट करके किसी भी नेम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करके बताएं, और कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट में बिना हिचकिचाए लिखें, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम ऐसी वीडियो अपलोड करें।